लखीसराय जिला से सुजीत कुमार संग रुपेश कुमार संग सत्य प्रकाश कुमार की रिपोर्ट। चिराग पासवान के साथ है हम की आवाज आई गाँव से। लोजपा में होने वाले विखंडन को लेकर राजनीति गर्म हो गई है। अब यह जिले से होते हुए प्रखंड और गांव तक आ पहुंची है। इस दरमियान सारे जगहों से ही बात सामने आ रही है कि छल करने वाले का साथ कौन देगा। हम लोग चिराग पासवान के साथ हैं और रहेंगे। इसी क्रम में लखीसराय जिला के चानन प्रखंड के संग्रामपुर भंडार में गौरधी स्मारक पुस्तकालय भंडार में पशुपति पारस का पुतला दहन निर्जन पासवान की अध्यक्षता में किया। इस दरमियान श्रीदेवी पासवान, पिंटू सिंघानिया, विवेक कुमार, राजकुमार, नंदलाल पासवान, मुन्ना साव, वीरेंद्र मंडल, रविंद्र पासवान, कुलदीप पासवान, विष्णुदेव पासवान, बच्चू महतो, वाल्मीकि मिस्त्री, वकील पासवान, इंद्रदेव पासवान समेत अन्य लोग शामिल थे। लोजपा में हुए बंटवारे के बाद एक तरफ आप लोग पुतला दहन करने में लगे हुए हैं, वहीं दूसरी तरफ सत्ता के गलियारों में आज राजनीति गर्म हो गई है। इसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे? जी, मैं यही कहना चाहता हूं कि मैं हर स्थिति में चिराग जी के साथ हैं और रहेंगे। पशुपारक जी जो किए हैं वो बहुत बड़ा अन्याय किए हैं चिराग जी के साथ, जो हमें कोई बिल्कुल बर्दाश्त नहीं है। हम ग्रामीण जो लखीसराय जिला संग्रामपुर पंचायत के भंडार ग्राम में पुतला दहन का कार्यक्रम आज हमने आप लोगों के सामने किया। पशुपारक जी का, उनकी नेतृत्व में हमें बर्दाश्त नहीं है। मैं चिराग के साथ हूं हर हालत में। जी, आपका शुभ नाम? मैं निरंजन पासवान, ग्राम भंडार। आज प्रखंड से लेकर के गांव तक में चिराग पासवान को लेकर के बहुत बड़ा मुद्दा उछल रहा है। इसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे? क्यों नहीं उठेगा? स्वर्गीय रामविलास पासवान जी के सुपुत्र श्री चिराग पासवान, जिसके लिए सारी दुनिया जानती है, विश्व जानता है कि चिराग पासवान के पिताजी स्वर्गीय रामविलास पासवान क्या थे, जिन्होंने गरीबों, दलितों, शोषितों, अति पिछड़ों के लिए आवाज़ उठाया। यही नहीं बल्कि उनके पिताजी हरिजन आरक्षण के मामले में भी चिराग जी और रामविलास जी मोदी जी से बहुत झगड़ा करके उसको कैंसिल करवाया। इसलिए दलितों का नेता, मसीहों का नेता, आपको गरीबों का, अति पिछड़ों का नेता स्वर्गीय रामविलास पासवान जी के सुपुत्र श्री चिराग पासवान है। ये जो पशुपति कुमार पारस जो गलती किए हैं, जो अपने परिवार में, अपने घर में आग लगाने का काम किया, इसमें गुंडा तत्व के लोग मने सपनी चाचा जो लगे हुए हैं पार्टी को फोड़ने तोड़ने का, उनका जो बिल्कुल यही रवैया रहा है और उनका काम है कि फूट डालो, शासन करो। इसलिए उन्होंने आपको पशुपति कुमार पारस को उसका के बंगला में आग लगाने का काम किया है, लेकिन वो संभव काम नहीं होगा। आगे लोग एक ही रहेंगे, एक ही होंगे। चिराग पासवान राष्ट्रीय अध्यक्ष रहेंगे लोजपा के, और आगे उनके नेतृत्व में हम लोग जितने भी कार्यकर्ता हैं, दलित, शोषित, अति पिछड़े, सब लोग उनके साथ हैं। जी, आपका शुभ नाम? मेरा नाम देवी पासवान हुआ, ग्राम भंडार। जी, आप ये बताएंगे कि सत्ता के गलियारों में लगातार कहीं ना कहीं आवाज़ उठ रही है। लोगों का अंदेशा है कि पार्टी में फूट पड़ने के बाद किसी दूसरे पार्टी का जो भी नेता होंगे उनको कहीं ना कहीं फ़ायदा पहुंचने वाला है। इस संबंध में आपका क्या कहना है? देखिए, हम लोग जितना भी दलित समाज हैं या जितना भी दिव्यांग परिवार है, हर हालत में हम लोग चिराग जी के साथ है। लोजपा को प्रत्येक स्थिति में घबराना नहीं है। हम लोग हर एक हालत में उन्हीं के साथ रहेंगे, चाहे जो भी हो। अदरवाइज जो भी कुछ करे उनसे मुझे कोई लेना देना नहीं है। हम एकजुट होकर एकता के साथ ही लोजपा के साथ रहेंगे। जी, आपका शुभ नाम? पिंटू कुमार। लोजपा में हुई फूट के बाद लगातार राजनीति गरमाई है। इस बारे में आपका क्या कहना होगा? मुझे जहाँ तक पता है कि लोजपा में जो फूट हुआ है और रामविलास जी के साथ उसके भाई जो बहुत बड़ा गद्दारी किया है उनके बेटा के साथ, बहुत निंदनीय है। लेकिन मैं यह राजद परिवार के तरफ से मैं कहना चाहता हूँ, मैं राजद के प्रखंड पंचायत अध्यक्ष हूँ। मेरा यह कहना है
चिराग जी आप आइए, राजद परिवार के साथ आइए और एकजुट होकर तेजस्वी के साथ आइए और राम लक्ष्मण के तरह बिहार को सोने के चिड़िया की तरह बनाइए। और आपके पीछे पूरा जनता साथ है, युवा साथ है और सब रहेंगे। इसलिए चिराग जी से मेरा आग्रह है कि आप राजद में आइए, आपके लिए खुला दरवाज़ा है। जी आपका शुभ नाम? प्रताप पासवान, प्रखंड पंचायत अध्यक्ष राजद।